नमस्कार और स्वागत है आप सबका नेचुरल हेल्थ टिप्स में। मेरा नाम है प्रियंका। जुकाम एक साधारण बीमारी है जिससे हम सब परिचित हैं। जब हमें जुकाम होता है तो छाती में दर्द होता है और सर दर्द भी अनुभव कर सकते हैं। आमतौर पर जुकाम के साथ साथ बहती नाक, खांसी और गले की खराश का भी अनुभव होता है। जुकाम को दूर करने के लिए आप इन घरेलू उपचार को ट्राई कर सकते हैं। ज़्यादा पानी पिए, इससे नाक और गले में जो बलगम जमा हुआ है शरीर से निकल जाता है। एक और बात, जब जुकाम हुआ है शराब और कोल्ड ड्रिंक से दूर रहिए क्योंकि ये आपकी सेहत को और भी बिगड़ सकती है। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होते हैं जिससे आपके शरीर में अगर कोई बैक्टीरिया या वायरस छुपा हुआ है उसको मिटा सकती है। रोज़ लहसुन का सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी सिस्टम में सुधार आता है और आपको वायरस, बैक्टीरिया और इन्फेक्शन से लड़ने की शक्ति मिलती है। आप लहसुन का सेवन चूर्ण के रूप में कर सकते हैं। आप एक लहसुन को लेकर मिक्सी में डाल के उसका पेस्ट बनाएं। फिर इस पेस्ट में 1 चम्मच नींबू और 2 चम्मच शहद मिलाकर इसे खा सकते हैं। अगर आपको मीठा खाना अच्छा नहीं लगता तो इसमें थोड़ा सा मिर्ची का पाउडर भी मिलाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप वेजिटेबल सैलेड्स में लहसुन को मिलाकर खा सकते हैं या दूध में डालकर पी सकते हैं। गले की खिचखिच को दूर करने के लिए आप शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज सुबह को गर्म पानी में शहद को मिलाकर पी सकते हैं। हर 2 घंटे के बाद आप 1 चम्मच शहद में 2 चम्मच नींबू का रस मिलाकर पिए। थोड़ी ही देर में आपकी गले की खराश कम हो जाएगी। जुकाम होने पर ठंडी ज़्यादा लगने लगती है ना? अगर आपको ऐसा होता है तो आप अदरक की सहायता से इस ठंडी को दूर कर सकते हैं। दिन में कम से कम 3 बार आप चाय में अदरक को मिलाकर पी सकते हैं। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जिससे आपकी खांसी कम हो सकती है। आप रोज गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी और आधा चम्मच अदरक का पाउडर मिलाकर पी सकते हैं। आशा है कि इन घरेलू उपचारों से आपको जुकाम से राहत मिलेगी। कल फिर मिलते हैं एक नया विषय डिस्कस करने। तब तक अलविदा।